2 3। अस्सलाम वालेकुम। आप सब ठीक होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ देगी कोरमा। प्याज मीडियम साइज काट लेने रफली। फिर उसके बाद 5 टमाटर लेने हैं, 1 प्याली दही की लेनी है। ये गरम मसाले हैं साबुत, तेज पत्ता तोड़ के मैंने रखा हुआ है, 3 दालचीनी के पीस लिए हैं, 2 बड़ी इलायची ली हैं, लौंग लिए हैं 3-4, और जीरा 1 चम्मच लिया है टीस्पून, और 3 से 4 हरी मिर्चें ली हैं, 2 टीस्पून सुरख मिर्च पीसी हुई, हल्दी 1 टीस्पून, सूखा धनिया टीस्पून, काली मिर्च 1 टीस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून, नमक 1.5 टीस्पून, 1 किलो गोश्त, ऑयल, फिर अदरक लहसुन का पेस्ट। ये 1 कप मैंने ऑयल लिया है। ऑयल लेके इसको गर्म किया है। गर्म इसमें चिकन डाल देना है। 1 किलो चिकन है मेरा, तो बोन के साथ है। इसको मैं फ्राई करूंगी। इसको मैं फ्राई कर रही हूँ, इसका रंग चेंज हो जाए, चेंज करने तक इसको फ्राई करते रहें। इसका बिल्कुल कलर चेंज कर दें आप। ये 3 प्याज मैं डाल रही हूँ जो मैंने मीडियम साइज के काटे हुए थे, रफली काटे हुए हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया टमाटर, ये भी रफली काटे हुए हैं। 1 चम्मच टेबल स्पून ले रही हूँ। 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, ये टीस्पून था, डबल कर दिया इसको। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी पानी। पानी मैं डाल रही हूँ ये 1 मग। ठीक है, साथ ही मैं डालूंगी ये हल्दी, सुरख मिर्च पीसी हुई, नमक, सूखा धनिया, काली मिर्च, गरम मसाला, ये सारी चीज़ें। और मैं ढक्कन दे के इसको बंद करके रख देती हूँ। इसके अंदर जो मैंने चिकन फ्राई किया था, ये मेरा चिकन कलर चेंज हो गया है। अब इसमें डालूंगी ज़ीरा, लौंग, बड़ी इलायची, साथ में डालूंगी दालचीनी, कड़ी पत्ते के, ये हरी मिर्चें कट लगा के, मैंने कट लगा के रखी हुई थी, ये देखें, इस तरह कट लगा के इसको डालना है। फिर उसके बाद 1 प्याला दही का, ये प्याली, ठीक है, आपने 1 प्याली दही डाल के, साथ इसमें 1 टीस्पून नमक का डालना है। चिकन में 1 टीस्पून डाला मैंने, और इसको मिक्स करके इसको भी पकने के लिए रख देती हूँ। ये देखें पानी खुश्क हो गया। पानी को इसमें डालूंगी जग में और इसको ब्लेंड करूंगी। चिकन मेरा तैयार है, ऑयल आ गया इसमें। ये मैंने चिकन डाल दिया उसी देचकी में जिसमें मैंने मसाला बनाया था। अब इसके अंदर मैं साथ ही ये जो ब्लेंड किया हुआ था मसाला वो डालूंगी। ये इसको अच्छी तरह भून लें। ये देखें, इसको ना भून के इसका तेल ऊपर आए। 2 मग मैंने पानी भी रख दिया ऊपर, तो इससे गर्म पानी डालें तो खाना अच्छा बनता है, उसका जायका निकलता है, और दूसरी बात यह है कि जल्दी पक जाता है। ये मेरा ऑयल ऊपर आएगा, फिर मैं पानी डालूंगी। ये देखें तेल आ गया ऊपर। तेल आने के बाद जो मैंने पानी बॉईल किया था ये भी चेक कर लें, पानी बॉईल हो गया हुआ है। अब इसको मैं डालूंगी। ये पानी मैंने ये ना उसी कढ़ाई में मैंने पानी गर्म किया था जिसमें मैंने दही वाला चिकन फ्राई किया था, तो ये पानी डाल रही हूँ। पानी की मर्जी आपकी अपनी, शोरबा पतला रखना है, कम रखना है, ज़्यादा रखना है, वो आपकी अपनी मर्जी है। मेरा ये पानी मैं इसी में करूँगी, और मेरे 2 गिलास पानी के थे। अब मैं इसको पहले उबाला आ जाए, 5 मिनट इसको पकाऊंगी। पकाने के बाद इसकी आग हल्की कर दूंगी, तेल ऊपर आ जाए। ये देखें मैंने ना ये देखें मैंने इतना गाढ़ा शोरबा रखा है। मैं ज़्यादा नहीं वो करूँगी, पतला नहीं रख रही। और दूसरा ये इसके बाद ऑयल आने दें, और आगे मैं धनिया डाल दी ऊपर। ये तैयार हो गया है। ये मेरी तरफ से तैयार हो गया है। रोटी चावल या नान के साथ मज़े लेके खाएं, और ये बार बार बनाएंगे, आपको बहुत मज़ा आएगा। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़। मुझे दुआओं में याद रखें, आपकी दुआओं की ज़रूरत है मुझे।